कफ एंड कोल्ड, बार बार सर्दी खांसी बुखार का होना, यानी रेजिस्टेंस पावर की बहुत ज्यादा कमी है। इसके लिए सूर्य नमस्कार की क्रियाएं बहुत अच्छी मानी गई हैं। सूर्य नमस्कार करने से आपके बॉडी में हीटअप आप होंगे, गर्माहट पैदा होगी और आपका कफ बाहर निकलता है। इसमें कफ एंड कोल्ड में जैसे आपका फल फूल का प्रयोग कम करें, आपका फल कम खाइए, जैसे आपका अनार हुआ, अंगूर हुआ, संतरे हुए, इनका प्रयोग कम करें, केला कम खाएं। दूसरी बात क्या है कि इसमें आसन का प्रयोग आप ज्यादा करें। इसमें आपका भुजंगासन 10 बार है, अश्व संचालन 10 बार है, सूर्य नमस्कार है 5-6 बार, उसका प्रयोग रोज करिए और आप देखेंगे कुछ दिनों में आपके कफ एंड कोल्ड अपने आप शांत होना शुरू हो जाएगा। शीर्षासन यदि का प्रयोग यदि आप रोज कर रहे हैं 1 मिनट के लिए, तो सबसे पहली बात आपके कफ के यदि आपका ठीक हो गया है तो कफ की प्रॉब्लम कम से कम आपको होंगे। तो शीर्षासन भी आपके कफ के लिए फायदेमंद होता है। हाँ, शुरुआत में नहीं करना चाहिए, शुरुआत में उसको वर्जित माना गया है। इनका प्रयोग कम से कम रोज करना चाहिए। सर्वांगासन आपके लिए फायदेमंद है, हलासन आपके लिए फायदेमंद है। हलासन लंग को खोलता है और कफ को दूर करता है। धनुष आसन का प्रयोग भी आपको 10 बार करना चाहिए, 5 बार करना चाहिए, है ना। और उसके साथ आपको ध्यान रहे कि जितना गर्म पानी आप पी सकते हैं नमक डालकर, और उल्टी करिए। कफ एंड कोल्ड में जितने क्लीनिंग आप कर सकते हैं, उनका पानी 8 गिलास 6 गिलास लीजिए। लेने के बाद में उसमें आप नमक डालिए, उस कुनकन पानी आप पी जाइए, उसको कुंजल करके बाहर निकाल दीजिए, उल्टी कर दीजिए आप। तो कफ एंड कोल्ड में आपको जल्दी राहत मिलेगी। आपका पेट साफ हुआ, वायरस खत्म होंगे और आपका कफ एंड कोल्ड का प्रॉब्लम आपका अपने आप दूर होगा ही।